This is fifth class and this is your English class. And today I will teach you adjective in this class. Okay, adjective. Adjective. Firstly, what are adjectives? फर्स्टली जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है, व्हाट आर एडजेक्टिव्स. एडजेक्टिव एंड एडजेक्टिव इज व्हाट adjective and adjective is word that that word that modifies a noun or modifies a noun or a pronoun. A pronoun. First, an adjective is word that modifies a noun or a pronoun. जो एक adjective होता है वो किसको modify करता है, एक noun को भी और एक pronoun को भी क्या करता है, modify करता है. Okay? Adjective are used to tell. Adjectives are used to tell which one, what kind, how many and how much. Okay, which one tell which one. Which one? How many? How much? And which, what kind? Comma, what kind? What kind? About noun and pronoun. About किसके बारे में? About noun and pronoun. Okay? बोलते जो adjective होता है वो modify करता है noun और pronoun को. Okay? And modify adjective are used to tell which one, how many, how much, what kinds. अबाउट नाउन और नाउन और प्रोनाउन के बारे में, वो हाउ मच हाउ मैनी व्हाट काइंड के बारे में क्या करता है, वो बताता है, यूज करता है, टेल करता है, बताता है. ओके, वर्ड फॉर वर्ड्स फॉर नंबर्स वर्ड फॉर नंबर्स color color size and shape are also and shape are also also kya hai ye adjective also adjective adjective. Okay, numbers, colors, shape and size are also adjectives. For example,
राउंड वन फील्स स्मेल साउंड ब्यूटिफुल एंड गर्ल. दिस इज अ एग्जाम्पल ऑफ एडजेक्टिव. स्मार्ट स्मार्ट कलर्स में ग्रीन रेड ब्लू. ओके साइज बिग स्मॉल बिग राउंड साइज राउंड वन फील्स फील्स ब्यूटिफुल गर्ल एक्सेट्रा. ओके दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ एडजेक्टिव. नाउ नेक्स्ट ऑल स्टूडेंट्स डन व्हाट आर एडजेक्टिव्स. ओके एंड सम एग्जाम्पल्स ऑफ एडजेक्टिव. नाउ एडजेक्टिव आर डिवाइडेड इन टू डिग्री ऑफ कंपैरिजन. अब जो एडजेक्टिव है उसको किसमें हम डिवाइड करते हैं डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन में. ओके एडजेक्टिव आर नेक्स्ट है आपका adjectives are divided into degrees of degrees of comparison. ओके जो एडजेक्टिव है उसको हमने किस में डिवाइड करना है डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन में. ओके फर्स्टली हमें पता होना चाहिए कि व्हाट आर डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन. अब हमें इसको डिवाइड करना है तो हमें पता होना चाहिए कि डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन है क्या. ओके तो एन एडजेक्टिव ऑफ एन ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑब्जेक्टिव ऑफ क्वालिटी changes its form of quality changes its form मतलब कि ऑब्जेक्ट्स की वो क्या करती है फॉर्म को चेंज की क्वालिटी को क्या करती है चेंज कर देती है when it is used to compare when it is used to compare one noun with another compare one noun one noun with another. Okay and objective of quality changes its form
when it is used to compare one noun with another. Okay, it is called to degree of comparison of an adjective. Then एक adjective में हम कैसे उसको ही हम एक adjective में उसको ही हम degree of comparison कहते हैं. Okay, there are three degree of comparison. Okay, there are three degrees of comparison. Then first one is positive, the positive degree. Positive degree. Second, comparative degree. Comparative degree. And third, superlative degree. Superlative degree. करते हैं कि व्हाट आर पॉजिटिव डिग्री, व्हाट इज पॉजिटिव डिग्री. जो फर्स्ट है थी पॉजिटिव डिग्री, अब ये होना चाहिए कि पॉजिटिव डिग्री क्या है, सुपरलेटिव डिग्री क्या है और पॉजिटिव डिग्री. पॉजिटिव डिग्री इज यूज्ड टू रेफर वन ऑब्जेक्ट, one person or one place without making any comparison. किस बोलते हैं कि जो positive degree है, positive degree only one object का use, one object होता है, one person होता है, one place होता है, without बिना किसी comparison के. Okay, बिना किसी comparison के. Like for the positive degree is used to refer to one object, comma one person, one place. Okay, क्या होता है पॉजिटिव डिग्री में किसको रेफर करता है? पॉजिटिव डिग्री इज यूज टू रेफर वन ऑब्जेक्ट, वन प्लेस, वन place one person without place person or one object without making any comparison. बिना किसी comparison के making without making any comparison. Okay, बिना किसी comparison के क्या होता है वहां पे use होता है. Like for example, she has a big house. उसके पास क्या है? बड़ा घर है, बड़ा घर होती है. She has a big house. Okay?
यहाँ पे ओनली वन, यहाँ पे क्या हुआ, ओनली वन पर्सन का ही क्या हुआ है, कंपैरिजन हुआ है कि शी हैज अ वन बिग हाउस, उसके पास एक बड़ा घर है, ओनली एक बड़ा घर है। जैसे नेक्स्ट अनु इज टॉल, अनु इज टॉल, इसमें भी क्या है, ओनली वन पर्सन का ही कंपैरिजन, किसी के साथ कंपैरिजन नहीं हुआ, ओनली वन पर्सन ही है इसमें अनु। ओके, और यहाँ पे शी हैज अ बिग हाउस, उसके पास एक बड़ा घर है, और ना दिस इज अ पॉजिटिव डिग्री, ओके दिस इज अ पॉजिटिव डिग्री, अनु इज स्ट्रॉन्ग, अनु इज पॉजिटिव डिग्री, मीन्स कि अनु एक है। देन नाउ नेक्स्ट है हमारा सेकेंड, कंपैरेटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री। अब जो पॉजिटिव डिग्री, जो पॉजिटिव डिग्री है उसमें हम क्या करते हैं, ओनली वन, उसमें हम, उसमें एक ही पर्सन होता है, एक प्लेस होता है और एक थिंग्स होती है, ओके, उसमें विदाउट मेकिंग किसी के साथ उसका क्या होता है, कंपैरिजन नहीं होता है। नाउ जो कंपैरेटिव डिग्री है उसमें क्या होता है, कंपैरेटिव डिग्री रेफर टू अ ग्रेटर डिग्री ऑफ, ग्रेटर, ओके, ग्रेटर डिग्री ऑफ एडजेक्टिव्स एज, एडजेक्टिव एज कंपेयर टू द पॉजिटिव डिग्री, कंपेयर टू दी पॉजिटिव डिग्री, किसके साथ होता है इसका कंपेयर, पॉजिटिव डिग्री के साथ, डिग्री, ओके। मतलब कि जो सॉरी द कंपेरेटिव डिग्री रेफर टू अ ग्रेटर डिग्री, ग्रेटर डिग्री है ऑफ एडजेक्टिव की, ये ग्रेटर डिग्री है एज कंपेयर टू, किसके कंपेयर में, पॉजिटिव डिग्रीज के कंपेयर में ये क्या है, ग्रेटर है। इट इज यूज टू कंपेयर, इट इज यूज टू कंपेयर टू ऑब्जेक्ट, टू पॉजिटिव डिग्री में वन ऑब्जेक्ट, यहां पे टू ऑब्जेक्ट, पर्सन और प्लेस, इसमें टू प्लेस, दैट इज कॉल्ड कंपैरेटिव डिग्री, ओके। इसमें जो पॉजिटिव डिग्री थी उसमें ओनली वन पर्सन प्लेस और ऑब्जेक्ट थे, बट जो कंपैरेटिव डिग्री है उसमें क्या है, कंपैरेटिव डिग्री में रेफर टू ग्रेटर डिग्री ऑफ कंपेयर टू पॉजिटिव डिग्री, इट इज यूज टू कंपेयर टू ऑब्जेक्ट, इसमें किसको किया जाता है, टू ऑब्जेक्ट को कंपेयर किया जाता है, ओके। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट है, हर हाउस इज बिगर देन माय हाउस, हर हाउस इज बिगर देन, बिगर विग bigger, biggest, bigger than his, her house is bigger than my house, okay, मतलब कि जो उसका घर है उस मेरे घर से क्या है, बड़ा है, इसमें क्या हुआ, comparison हुआ, yes comparison हुआ ना, her house is bigger than my house, कि उसका जो घर है वो मेरे घर से क्या है, बड़ा है, bigger है, तो इसमें क्या हुआ, टू पर्सन में क्या हुआ, कंपैरिजन हुआ। एंड नेक्स्ट एग्जांपल, अंजलि इज टॉलर देन अनु, अंजलि
taller than Anu. Now, comparison Anjali and Anu. तो क्या हुआ ये कंपैरेटिव डिग्री हुई क्योंकि अंजलि इज टॉलर देन अंजलि क्या है अंजलि लंबी है किससे अनु से तो उसमें भी टू पर्सन्स में क्या हुआ कंपैरिजन हुआ तो दैट दिस इज अ कंपैरेटिव डिग्री ओके नेक्स्ट आपका थर्ड सुपरलेटिव सुपरलेटिव डिग्री फर्स्ट था पॉजिटिव डिग्री सेकंड था कंपैरेटिव डिग्री एंड थर्ड है हमारा सुपरलेटिव नाम से पता चल रहा है सुपरलेटिव डिग्री ओके सुपरलेटिव डिग्री रेफर टू द ग्रेटेस्ट डिग्री ऑफ रेफर टू द ग्रेटेस्ट इसमें क्या यूज होता है कंपेयर मोर देन टू किसमें कंपेयर करते हैं मोर देन टू टू ऑब्जेक्ट इसमें मोर देन टू ऑब्जेक्ट पर्सन और प्लेस फर्स्ट वाले पॉजिटिव डिग्री में कंपेयर होता था ओनली वन पर्सन में प्लेस में और ऑब्जेक्ट में और सेकंड कंपैरेटिव डिग्री में क्या हुआ था कंपेयर हुआ था ओनली टू पीपल्स में प्लेस में और ऑब्जेक्ट में ना सुपरलेटिव डिग्री है जो उसमें क्या होता है मोर देन टू पर्सन ऑब्जेक्ट और प्लेस मोर देन टू ऑब्जेक्ट्स पर्सन और प्लेस में